ऊंचे पेड़ों के नीचे मिट्ठू और चिंटू फड़फड़ाते हैं। उनके थके हुए पंख घने जंगल की हवा के खिलाफ संघर्ष कर रहे हैं। धूप कमजोर रूप से छनती है, जिससे जंगल के फर्श पर धब्बेदार छायाएं पड़ती हैं, क्योंकि भूख उनके पेट को कचोटती है। मेरे पास उड़ने की ताकत नहीं बची है, मिट्ठू रोता है। उसकी आवाज विशाल जंगल में मुश्किल से एक फुसफुसाहट है। हम दोस्ती में हार नहीं मानते, चिंटू जवाब देता है, संकल्प पेश करते हुए। चलो नीचे चलते हैं और एक साथ खोज करते हैं। मिट्ठू और चिंटू सूखे तालाब पर पहुंचते हैं। सुनसान तालाब पूरी तरह से पानी से रहित है। आसपास का दृश्य फल का कोई संकेत नहीं देता। दोनों बच्चे बंजर दृश्य से स्पष्ट रूप से निराश हैं। मिट्ठू निराशा से अभिभूत होकर बैठ जाता है। चिंटू जोर देता है, हमें उम्मीद नहीं खोनी चाहिए, हम निश्चित रूप से कहीं न कहीं पानी ढूंढ लेंगे। दो तोते प्राचीन नदी के किनारे की ओर उड़ते हैं। उनके रंगीन पंख धूप को पकड़ते हैं। चट्टानों के बीच पानी की एक धुंधली चमक झिलमिलाती है, जो शुष्क परिदृश्य में एक बीकन है। तोते खुशी से चहचहाते हैं। उनकी आवाजें नई उम्मीद और उत्साह से गूंजती हैं। देखो, पानी मिल गया, चिंटू चिल्लाता है। उसके शब्द एक आनंदित उद्घोषणा है। एक फल के पेड़ की उदार शाखाओं के नीचे मिट्ठू और अन्य यात्री आराम पाते हैं। हवा पके फल की गंध से मीठी है। वे नदी से गहराई से पीते हैं। ठंडा पानी उनके सूखे गले को ताज़ा करता है। राहत का एक साझा क्षण। जंगली फल तोड़कर वे दावत करते हैं। हर मीठे कौर के साथ उनकी ताकत धीरे धीरे लौट रही है। मिट्ठू की आवाज कृतज्ञता से भरी हुई शांत दृश्य को काटती है। अगर तुम मेरे साथ नहीं होते तो मैं हार मान जाता, मिट्ठू कबूल करता है। उसकी आंखों में उसकी निर्भरता की गहराई झलकती है। सूर्य की किरणें जंगल के फर्श को रंग देती हैं, क्योंकि मिट्ठू और चिंटू एक शाखा पर आराम कर रहे हैं, अपने दावत के बाद संतुष्ट। जंगल चहचहाहट और सरसराहट वाली पत्तियों की एक सिम्फनी के साथ जागता है, जीवन का एक जीवंत कोरस। चिंटू फुसफुसाता है। उसकी आवाज जंगल की गूंज के खिलाफ नरम है। जब हम साथ होते हैं तो मुश्किलें आसान हो जाती हैं। धुंधली रोशनी उनके चारों ओर नृत्य करती है, जो जंगली बेकाबू सुंदरता के बीच उनके बंधन को उजागर करती है।